हेलो गाइस, मेरा नाम है अली और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने नाम का ये रिंगटोन कैसे बनाएं। तो सबसे पहले आपको ये गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च पे जाना है। सर्च में आपको सर्च करना है FDMR FDMR पार्टी FDMR पार्टी। फिर शुरू में जो वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो रिंगटोन बनाना है वो बना सकते हैं। तो जैसे कि मैं डीजे रिंगटोन दबाता हूँ। नहीं, डीजे अगर आपको नाम का बनाना है तो ये नेम रिंगटोन दबा देना। तो यहाँ पे आपका फ़ोन जो है, मेरा फ़ोन तो है एंड्रॉयड। आपका नाम डालना है यहाँ पे। जैसे मैं अपना नाम डालता हूँ DA बादशाह, और आपको फ़ोन आएगा तो ये बोलेगा तुम्हारे लिए कॉल है, ये आपका फ़ोन बज रहा है, तुम्हें कोई बुला रहा है, आपका फ़ोन उठाइए। कुछ भी लगा सकते। तो मैं लगाऊंगा यहाँ पे आपका फ़ोन बज रहा है, और यहाँ पे आपको बनाया पे क्लिक कर देना। क्या आपका गाना बन जाएगा, देख सुनो। तो गाइज़ आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो गाइज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। और इसके